फाइनली जो है वो हमने वॉकसन होटल से जो है चेकआउट किया है और अब हम जो है पार्सन्स हिलटॉप सफारी कैंप जा रहे हैं। वो एक प्राइवेट रिजर्व के अंदर है और होपफुली वहाँ पे जाके हमें पहली गेम ड्राइव मिलेगी। तो अभी प्लान ये है कि वी गोना गो फॉर अ 3 hours लॉन्ग ड्राइव टू पार्सन्स। अच्छा, मज़े की बात यह है कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये रास्ता जो है ना वो बहुत खूबसूरत है, लेकिन यहाँ पॉट होल्स बहुत हैं। लेकिन सो फार द रोड लुक्स रियली नाइस टू अस। तो बट वी आर वेरी केयरफुल। 3 घंटे तक लगातार ड्राइव करेंगे और पॉट होल्स हो ना हो, बिकॉज हमें 2 बजे सफारी कैच करनी है और गेम ड्राइव जो है वरना वो हमारी निकल जाएगी। बट इट्स वेरी एक्साइटिंग। मौसम बड़ा ज़बरदस्त हो रहा है और थोड़ी गर्मी हो गई है, बट स्टिल इट्स वेरी नाइस, इट्स नॉट रियली वार्म। सो होपफुली गेम ड्राइव जो है वो बहुत मज़े की होगी। सो फार वी हैवंट स्पॉटेड एनी एनिमल। दिस इज टुडे होपफुली गोना हैव वन ऑफ द बिग फाइव्स। माय टारगेट इज़ कि आज एक भी बिग फाइव देख लें तो कमाल हो जाएगा। बट द क्वेश्चन इज़ कि द पार्सन्स हैव बिग फाइव और नॉट, बिकॉज चक्कर ये है कि यहाँ जो है ना सारे होते हैं प्राइवेट रिजर्व और हर प्राइवेट रिजर्व के अंदर बिग फाइव नहीं होता। एवरी प्राइवेट रिजर्व माइट हैव 1 or 2 बिग फाइव्स। ऑल द बिग फाइव्स आर यूजुअली इन क्रूगर। सो कल हम एक दूसरे प्राइवेट रिजर्व जाएंगे जिसमें गारंटीड है 5 के 5 जो है वो बिग फाइव्स होंगे। So let's see. But I think this time we should target the small fives as well. There is actually a long list of things which we're going to target, and we're going to document every single finding we have so far. The only pothole. Okay, pothole detected. Oh wow. So basically मुझे किसी ने भी रास्ते में बोला कि आपने डॉजिंग कार खेलनी है। तो फहाद जो है वो डॉजिंग कार के एक्सपर्ट हैं, आप देख सकते हैं। देखिए जी, पॉट होल हो ना हो इस रोड पे, लेकिन है ये बहुत खूबसूरत। Welcome to Leidenburg. It's a very small town. It's on our way towards our final destination of Parsons. That's in a private reserve. Oh, there's a gas station, Fahad. Hopefully we're gonna get more gas stations. तो ये भी होता है कि आपको ना ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पे, क्योंकि आप कंट्री साइड में ड्राइव कर रहे हैं और आपको अपनी गैस पे बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि किसी को भी गैस खत्म हो सकती है। तो be very careful. You don't want to break down in this place, you know. But surprisingly मैंने ये देखा है कि यहाँ पे अभी तक जो है वो सेल फोन कवरेज बहुत अच्छी है और ऑलमोस्ट हर जगह सेल फोन कवरेज आ रही है, तो that's not a big deal. Hello. We are at Balule Parsons Nature's Reserve. You can see it's here. Oh, there's a ranger. Hello, buddy. What's going on? Hi. We have a reservation in Parsons. Hello. How are you? Good, how are you? Good. Parsons where? YouTube. Yes, Parsons Hilltop. Okay, let me check the code again. डेली स्ट्रोम से तकरीबन 3 घंटे की ड्राइव के बाद हम पार्सन्स नेचर रिजर्व पहुंच चुके हैं और यहाँ पे हमारा 2 दिन का स्टे होगा। इस वक्त हम गेट पे हैं और सिक्योरिटी गार्ड कुछ कंफर्मेशंस का वेट कर रहा है हमारे होटल से, फिर हमें एंटर होने देगा। इसके बाद हमारी यहाँ पे एक सफारी प्लान हुई है और मेरे ख्याल में अगले 30 मिनट्स या 40 मिनट्स में हमारी सफारी है और फिर हमें वो ज्वाइन करना है। तो वो एक्सपीरियंस फिर हम आपसे शेयर करेंगे। So okay guys, बहुत ही गुड न्यूज़, वी फाइनली गॉट आवर परमिट and we are green. Now we have to go this road. इस रोड को हमने 11 किलोमीटर में हम पहुंच जाएंगे पार्सन्स हिलटॉप। ओके जी, फाइनली वी आर इन ए बलूले नेचर रिजर्व। अब यहाँ से हमें 11 किलोमीटर चलना है और हमारे राइट साइड पे जो है वो पार्सन्स हिलटॉप का साइन आएगा। सो वी कैन नॉट मूव लेफ्ट एंड राइट, यू जस्ट हैव टू गो स्ट्रेट। सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। बट फाद, इफ़ यू लुक एट इट, वी आर स्टिल आउटसाइड द फेंस। हमारे राइट पे फेंस जा रही है, हम आउटसाइड है फेंस में, तो स्टिल वी आर नॉट ए पार्ट ऑफ द नेचर रिजर्व येट।
है व्यू से पार्सन्स हिल टॉप। और बिलाल के बहुत भूख लगी थी तो खाना शुरू कर दिया है। हाँ भाई, कैसा लग रहा है? और ये हलाल खाना इन्होंने सर्व किया है हमें। वीडियो में प्रोबेबली नज़र ना आ रहा हो, लेकिन यहाँ पे एक कूडो है। बेसिकली उसको आप कह लें बड़ा हिरन। दो हैं, एक इधर है और एक इधर है। ओ, तीसरा भी है। So you don't have to work all whole year here. अब हम अपने कैंप की तरफ जा रहे हैं। होटल से हमने चेक इन कर लिया। Lodges. Oh wow! लेकिन यहाँ Yeah, पे so it's all in different areas of हमारे मेरा Kruger. रूम बहुत So दूर है। I was like- Okay, so this is our big main manor house that leads up to your new chalet. ओके। This looks pretty big, like proper fancy. Yeah, so we've only now. ओके जनाब, तो ये मेरा रूम है इन पार्सन्स हिल टॉप। ये रूम सिर्फ मुझे एक नाइट के लिए मिला है, फिर कल मैं दूसरे रूम में शिफ्ट हो जाऊंगा। रूम अजीब सा है। ये शावर एरिया एंटर होते ही ये वॉश बेसन और ओपन टॉयलेट। और यहाँ पे है डबल बेड। ये एयर कंडीशनड है, ये इसकी खासियत है। और बहुत बड़ी इसमें बैल्कनी है जिसमें बहुत अमेजिंग व्यू है। ये विद व्यू मुलाहिजा फरमाएं। तो हमारी पहली गेम ड्राइव का आगाज़ हो चुका है। Oh wow! Fathers! We have to record everything, by the way. That's the only way. Record this drive, man. क्या उसको ना वहाँ से हिट पे लिया है। क्या? अच्छा, लेकिन कोई है तो उसके लिए भाग रही है। ओके? Yeah, but तो यहाँ पे 2 लाइन है, बल्कि 3 लाइन है। और यहाँ पे भी 2 लाइन बैठे हुए हैं। Looks like they're used to humans. These guys are pretty used to the vehicles by now. Yeah, they've seen the vehicles a lot. ये हमें आज पहली गेम ड्राइव में ही लाइंस नज़र आ गए हैं। Can you guys do that? Oh, it sounds like a hippo as well in the background. This voice. In the night, this voice. Yes. In our camp. Yeah. Did you walk in the night in the bush? And at night, lions' demeanor, if you can say, just changes completely. If you have to bump into these lions during the day, chances are, you know, nothing much will happen to you. You just kind of get out of the situation. But nighttime. Oh wow! Yeah, yeah. Impala, and there are kudus there. So yeah, we have our typical impala and our kudu together. They're friends. एक कुडू यहाँ पे भी है। No, they're not friends, but it's just kind of that kudu, yeah. Okay. It's Kudu. Okay. Kudu. These are beautiful. And it's, single line, we should be able to take this down, yeah. Oh wow! I've seen single lions take down a buffalo. Which Seriously? is crazy, yeah. So I saw it the other day in Kruger. On the other hand, they're awesome. Can you guys smell that? Yes. It's burning. So this is called a diesel bush. Diesel bush, it smells like our petrol that we put in the cars. It's a horrible bush, I honestly hate it, but it's just a normal grass, a bush that grows, and yeah, we call it diesel bush. Wow. One friend who's a guy. हम एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं सफारी से। और ये वो व्हीकल है जिस पे हमने सफारी की है अभी। मोस्टली यहाँ पे ऐसी व्हीकल्स होती हैं जिसमें सफारी की जाती है। You make a really bad name for yourself, like if you drink in front of the wrong guests, yeah. Oh, that's not
इस वक्त हम नाइट सफारी कर रहे हैं। नज़र शायद आपको कुछ ना आ रहा हो। नाइट सफारी में अंधेरे में जानवरों को सर्च किया जाता है, जो हमारी गाइड कर रही हैं इस वक्त। क्या